मोनिका मिश्रा आप सबका स्वागत करती हूँ लेडी ऑफ जनरेशन में। फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि डिफरेंट नेक लाइन के अकॉर्डिंग हम अपना गला अगर छोटा बनाते हैं या बड़ा बनाते हैं तो उसके अनुसार हमारी क्रॉस बैक यानी तीरे में चेंजेस आते हैं और नेक विड्थ यानी गले की चौड़ाई में भी चेंजेस आते हैं। तो फ्रेंड्स, आप अगर गला छोटा बनाते हो तब भी उसमें चेंजेस होगा और बड़ा होगा तब भी चेंजेस आएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि डिफरेंट नेक के अकॉर्डिंग आपको आर्म होल कितनी लेनी है, क्रॉस बैक यानी तीरा कितना लेना है और गले की चौड़ाई कितनी लेनी है। तो फ्रेंड्स, ये नॉर्मल नेक के लिए था। ये 7 इंच जो नेक लाइन 7 इंच तक जो डाउन नेक पहनते हैं, मतलब ज़्यादा डीप नहीं पहनते हैं, बिल्कुल नॉर्मल नेक पहनते हैं, ये उनके लिए था। पूरे ये मेजरमेंट उन्हीं के लिए था, सिंपल बिल्कुल नॉर्मल नेक के लिए। अगर आप जैसे डीप नेक पहनते हैं, जैसे 7 से ज़्यादा पहनते हैं, 7 इंच से ज़्यादा, जैसे 8, 9, 10, 11, जैसे जैसे आप अपनी नेक की गहराई यानी नेक को डीप करेंगे वैसे ही आपके शोल्डर यानी क्रॉस बैक आपका छोटा हो जाएगा। और यदि आप गला अपना छोटा बनाते हैं 3 इंच, 4 इंच या 5 इंच, तो आपका ऊपर शोल्डर बड़ा हो जाएगा। बस आपको इतना ही समझना है। तो इसके लिए हमने 2 चार्ट बनाए हैं, एक डीप नेक का और एक शॉर्ट नेक का। तो इसमें डीप नेक में क्या करना है ये देखिए फ्रेंड्स। सबसे पहले पिछली बार जो हमने बताया था 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है, 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है, उनका आर्म होल हमें 6 इंच ही लेना है, 6 से ज़्यादा नहीं लेना है। आर्म होल तो उतनी रहेगी, बस क्रॉस बैक और नेक विड्थ हमारी चेंज होगी। तो आर्म होल हमको उतनी ही रखनी है और शोल्डर यानी क्रॉस बैक और नेक विड्थ में हमें चेंजेस लाने हैं जब हम डीप नेक बनाएंगे। तो 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है वो 6 इंच आर्म होल डेप्थ लेंगे, 32 इंच जिनकी चेस्ट है वो 6.5 इंच अपनी आर्म होल डेप्थ लेंगे और 34 इंच जिनकी चेस्ट है वो 7 इंच अपनी आर्म होल डेप्थ लेंगे। आर्म होल डेप्थ सेम एक ही होगी फ्रेंड्स। 36 इंच जिनकी चेस्ट है वो 7 इंच लेंगे, सेम वही होगा। 38 जिनकी चेस्ट है वो 7.5 इंच लेंगे, 40 इंच जिनकी चेस्ट है वो 8 इंच लेंगे, 42 इंच जिनकी चेस्ट है वो 8 इंच लेंगे। देखिए सेम वही होगी। 44 से ज़्यादा जितनी भी इनकी चेस्ट है वो अपनी आर्म होल डेप्थ 8.5 इंच लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आर्म होल डेप्थ सेम एक ही रहेगी दोनों में, इसमें भी कॉलर नेक में भी या बोट नेक जो हम बनाते हैं छोटा गला, और डीप नेक में भी। बस हमारा क्रॉस बैक और नेक विड्थ यानी गले की चौड़ाई में चेंजेस आते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, 28 इंच से 30 इंच जिनकी चेस्ट है उनका क्रॉस बैक यानी तीरा हमें, इसमें मैंने 13 इंच बताया था। तो जिनकी नेक की गहराई अगर आप बढ़ा लोगे, जिनकी 28 से 30 इंच तक जिनका चेस्ट है, वो अगर नेक की गहराई 7 इंच तक रखेंगे तो वो 7 इंच से ज़्यादा मतलब रखेंगे, जैसे 8 इंच तक रखेंगे, तो उनका क्रॉस बैक यानी शोल्डर कितना होगा, यहाँ 30 लिखा है तो 1 इंच हमारा यहाँ पे कम हो जाएगा, तो उनका शोल्डर हमारा 12 इंच होगा। ऐसे ही अगर वो 8 से ज़्यादा अपनी 8, 9, 10, 11 इतनी अगर नेक की आप गहराई करेंगे तो आपका शोल्डर छोटा हो जाएगा, मतलब कहने का उस और भी कम हो जाएगा शोल्डर। तो इसलिए जब आप ज़्यादा डीप करोगे तो आपका शोल्डर कितना होगा, जिनकी 28 से 30 है उनका शोल्डर सिर्फ 11 इंच होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। ऐसे ही 32 इंच जिनकी चेस्ट है उनका शोल्डर कितना होगा, जब अगर 8 इंच तक रखेंगे उनका शोल्डर, जैसे इसमें मैंने लिखा है 13.5 इंच, तो उनका 1 इंच कम हो जाएगा, 12.5 इंच। और उससे भी ज़्यादा अगर वो नेक डीप रखेंगे तो 11.5 इंच हो जाएगा उनका शोल्डर 11.5 इंच हो जाएगा, जिनकी चेस्ट 32 इंच है।
ऐसे ही 34 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनका क्रॉस बैक कितना होगा, इसमें मैंने 34 इंच में 14 इंच बताया था क्रॉस बैक, तो इसमें 1 इंच कम हो जाएगा तो 13 इंच हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, तो उनका क्रॉस बैक 13 इंच हो जाएगा। और अगर उससे भी ज़्यादा डीप पहनते हैं, मतलब 8 इंच से ज़्यादा डीप पहन रहे हैं, 9, 10, 11, 12 मतलब डीप ज़्यादा पहन रहे हैं, तो उनका शोल्डर 12 इंच हो जाएगा, जिनकी 34 चेस्ट है, 34 इंच। ऐसे 36 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनका क्रॉस बैक कितना होगा, उनका क्रॉस बैक इसमें मैंने 14 इंच लिखा है तो 1 इंच कम हो जाएगा, तो उनका क्रॉस बैक 13 इंच हो जाएगा। और उससे ज़्यादा अगर डीप पहनना है तो उनका 12 हो जाएगा, 12 इंच हो जाएगा। क्रॉस बैक यानी शोल्डर यानी तीरा आपका कम हो जाएगा, जब आप डीप नेक पहनेंगी तो आपका तीरा कम हो जाएगा। ऐसे ही यही चीज़ मैं बता रही हूँ फ्रेंड्स आपको। और ऐसे 38 इंच इनकी चेस्ट है तो इसमें मैंने 38 पे 14.5 इंच मैंने चेस्ट क्रॉस बैक बताया है सिंपल नेक में। अगर आप 8 इंच आप अपनी नेक की डीपनेस बढ़ाते हो तो आपका इसमें 1 इंच कम हो जाएगा। जैसे इसमें 14.5 है तो यहाँ 13.5 इंच हो जाएगा। और उससे भी ज़्यादा अगर आप डीप करते हो तो फिर 12 इंच हो जाएगा। शोल्डर कितना हो जाएगा, 12 इंच, यानी क्रॉस बैक 12 इंच हो जाएगा। 40 इंच जिनकी चेस्ट है उनका क्रॉस बैक इसमें देखिए 15 इंच लिखा है तो यहाँ पे कितना होगा, 14 इंच। ऐसे ही अगर वो और भी डीप पहनेंगे तो उनका गला कितना हो जाएगा, 13 इंच हो जाएगा। ऐसे ही हमको थोड़ा कम करना पड़ेगा शोल्डर को, तभी हमारी फिटिंग अच्छी आएगी कुर्ती में। ये सारे मेजरमेंट हमारे कुर्तियों के हैं फ्रेंड्स, ब्लाउज के बाद में मैं आपको बताऊंगी। 42 इंच इनकी चेस्ट है तो उनका क्रॉस बैक कितना होगा, इसमें मैंने 15.5 इंच बताया है तो उनका क्रॉस बैक 14 इंच हो जाएगा। और ऐसे ही अगर वो ज़्यादा डीप पहनेंगे तो उनका 13 हो जाएगा, 1 इंच कम हो जाएगा। और ऐसे ही 44 इंच इनकी चेस्ट है या उससे भी ज़्यादा है, जितनी भी इनकी चेस्ट है, तो इसमें मैंने बताया है क्रॉस बैक 16 इंच तो 1 इंच कम हो जाएगा, 15 इंच हो जाएगा। देखिए, और उससे भी ज़्यादा डीप अगर पहन रहे हैं वो है तो उनका शोल्डर कितना होगा, 14 इंच हो जाएगा। तो 1-1 इंच हमारा कम हो जाएगा। जब आप जितनी डीपनेस आप गले की बढ़ाएंगी तो आपके शोल्डर यानी तीरा आपका 1 इंच कम हो जाएगा। ऐसे ही नेक विड्थ यानी गले की चौड़ाई कितनी लेनी है हमें, जिनकी 28 से 30 इंच चेस्ट है उनको गले की चौड़ाई 2.25 इंच से 2.5 इंच तक लेना है। 2.25 इंच से 2.5 इंच तक लेना है। ऐसे 32 इंच इनकी चेस्ट है तो उन्हें गले की चौड़ाई कितनी लेनी होगी, उन्हें गले की चौड़ाई 2.5 इंच लेनी होगी, 2.5 इंच लेनी होगी। जब आप गले की चौड़ाई निकाल लेंगे तो आपके शोल्डर अपने आप ही निकल आएंगे। शोल्डर के या तो फिर शोल्डर निकालेंगे तो गले की चौड़ाई अपने आप आ जाएगी। तो इसलिए एक को मेजर करके मैं बता रही हूँ, तो शोल्डर तो अपने आप ही उसमें आ जाएगा। तो 34 इंच की चेस्ट है तो उनकी गले की चौड़ाई इसमें मैंने कितनी लिखी है फ्रेंड्स, 3 इंच लिखी है, तो इसमें भी 3 इंच हो जाएगा। ये देखिए, अब इसमें 36 इंच जिनकी चेस्ट है इसमें नेक की चौड़ाई 3 इंच लिखी है तो इसमें भी 3 इंच हो जाएगा। जब हम कॉलर नेक बनाएंगे तब गले की चौड़ाई हमारी थोड़ी कम हो जाएगी। ऐसे ही 38 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनकी गले की चौड़ाई 3 इंच हो जाएगी। सिंपल है फ्रेंड्स, बहुत बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप ध्यान से देख लोगे एक बार तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, सारे मेजरमेंट आपके बिल्कुल दिमाग में बस जाएंगे तो आप कभी भूलोगे नहीं। इसलिए खूब अच्छे से आप समझ लीजिए। 40 इंच जिनकी चेस्ट है उनका इसमें मैंने लिखा हुआ है 3.25 इंच उनकी गले की चौड़ाई होगी। तो
गले की चौड़ाई आप कैसे नापते हो? ये देख, गले की चौड़ाई हम जैसे ये कपड़ा है तो इस तरफ से हम गले की चौड़ाई नापते हैं, तो उसके बारे में मैं बता रही हूँ कि गले की चौड़ाई हमारी अगर 40 इंच इनकी चेस्ट है तो उनकी गले की चौड़ाई कितनी हो जाएगी? 3.25 इंच हो जाएगी। 3.25 इंच गले की चौड़ाई हो जाएगी। ऐसे ही 42 इंच इनकी चेस्ट है तो उनकी गले की चौड़ाई उनकी भी 3.25 इंच हो जाएगी। 3.25 इंच हो जाएगी गले की चौड़ाई। ऐसे ही 44 से ज़्यादा जिनकी भी चेस्ट है तो उनकी गले की चौड़ाई 3.5 इंच हो जाएगी। 3.5 इंच से ज़्यादा अपनी गले की चौड़ाई नहीं लेंगे। जिनका डीप नेक है ये उनके लिए सारे मेजरमेंट है। डीप नेक जो पहनते हैं ये उनके लिए है। ये आप अपने गले की चौड़ाई, क्रॉस बैक, आर्म होल डेप्थ सब आप अपने मतलब डीप नेक के हिसाब से आपके क्रॉस बैक और नेक विड्थ में चेंजेस आते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको जिसमें आप बोट नेक या कॉलर नेक बनाती हैं तो उसमें आपको क्या मेजरमेंट लेने हैं वो मैं आपको समझाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये जैसे 28 इंच से 30 इंच जिनकी आर्म होल डेप्थ है वो सेम इस यही मेजरमेंट होगा जो इसमें मैंने आपको बताया है। ये देखिए 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है उसमें मैंने आर्म होल डेप्थ 6 इंच रखी है। तो आर्म होल डेप्थ दोनों में सेम होंगे, नेक चाहे गहरा हो चाहे छोटा हो सेम आर्म होल डेप्थ एक ही जैसी होगी। तो इसमें 28 इंच से 30 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनका आर्म होल डेप्थ 6 इंच है, तो हम यहाँ पर 6 इंच लिख देंगे। मतलब 6 इंच ही होगी जिनकी 30 इंच तक जिनकी चेस्ट है। 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है उनकी आर्म होल डेप्थ 6 इंच होगी। 32 इंच जिनकी चेस्ट है उनकी यहाँ पे मैंने 6.5 इंच लिखी है तो 6.5 इंच होगी। ऐसे ही 34 इंच जिनकी चेस्ट है उनकी यहाँ पे 7 इंच होगी। ऐसे ही 36 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनकी 7 इंच होगी। यहाँ पे आर्म होल डेप्थ सेम एक जैसी होगी, बस क्रॉस बैक और नेक विड्थ में हमें चेंजेस लाने होते हैं थोड़े बहुत, बस ध्यान देने की ज़रूरत है फ्रेंड्स। 38 इंच जिनकी चेस्ट है 7.5 इंच होगी उनकी आर्म होल डेप्थ। ऐसे 40 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनकी 8 इंच होगी आर्म होल डेप्थ। ऐसे ही 42 इंच जिनकी चेस्ट है उनकी भी 8 इंच होगी। 44 से ज़्यादा उनकी भी अगर उनका चेस्ट है जिनका चेस्ट 44 से ज़्यादा है उनकी आर्म होल डेप्थ 8.5 इंच होगी। 8.5 इंच। तो फ्रेंड्स आर्म होल डेप्थ सेम होती है, बस क्रॉस बैक और नेक विड्थ में हमारे चेंजेस आते हैं, चाहे हम डीप नेक पहने चाहे शॉर्ट नेक पहने। हाँ तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम कॉलर नेक के क्रॉस बैक में जाएंगे। क्रॉस बैक हमारा कितना होगा? जब हम शॉर्ट नेक बनाएंगे तो हमारा क्रॉस बैक यानी शोल्डर यानी तीरा कितना होगा? तो 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है उनका शोल्डर, इसमें मैंने 13 इंच लिखा है तो 1 इंच हमारा बढ़ जाएगा। जब हमारा नेक छोटा होगा तो हमारा तीरा यानी क्रॉस बैक हमारा बढ़ जाएगा, बड़ा हो जाएगा। और अगर बड़ा होता है हमारा नेक यानी डीप होता है तो हमारा क्रॉस बैक यानी तीरा छोटा हो जाता है। बस इतनी आपको ध्यान में रखनी है बातें बस। ये देखिए 13 इंच जिनकी 28 इंच से 30 इंच जिनकी चेस्ट है उनको अपना क्रॉस बैक इसमें मैंने 13 इंच बताया है, तो यहाँ पर हमारा क्रॉस बैक बढ़ जाएगा यानी 14 इंच हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर नेक अपना छोटा बना रहे हैं। 3 इंच 4 इंच 5 इंच जो नेक बनाते हैं, छोटा नेक बनाते हैं जिस तो उसमें हमारा क्रॉस बैक बढ़ जाता है। ऐसे 32 इंच इनकी चेस्ट है, इसमें मैंने 13.5 इंच बताया है क्रॉस बैक, तो इसमें क्या होगा? इसमें 1 इंच बढ़ जाएगा, 14.5 इंच हो जाएगा। उनका तीरा कितना हो जाएगा? 14.5 इंच। ऐसे 34 इंच इनकी चेस्ट है तो इसमें मैंने 14 इंच बताया है, तो इसमें हमारा शोल्डर क्या होगा? बढ़ जाएगा, यानी क्रॉस बैक हमारा बढ़ जाएगा, क्योंकि हम नेक अपना छोटा बना रहे हैं तो क्रॉस बैक इसमें बढ़ जाएगा। तो 14 इंच इसमें लिखा है तो हम 15 इंच कर लेंगे। सिंपल और सीधा है, बस मेथड आपको समझने भर की देर है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें 36 इंच इनकी चेस्ट है,
इसमें मैंने 14 इंच क्रॉस बैक बताया है, तो इसमें फिर क्या होगा, इसमें 15 इंच हो जाएगा। 38 इंच इनकी चेस्ट है, तो उनका क्रॉस बैक यानी तीरा 14.5 इंच इसमें बताया है मैंने, तो एक पॉइंट बढ़ जाएगा, यानी 15.5 इंच क्रॉस बैक होगा। जिनका चेस्ट 38 इंच है उनका, तो 40 इंच इनका चेस्ट है, तो इसमें मैंने 15 इंच क्रॉस बैक बताया है यानी तीरे को, तो हमारा 1 इंच बढ़ जाएगा, तो 16 इंच हो जाएगा यहाँ पे हमारा क्रॉस बैक, जिनकी चेस्ट 40 इंच है। और जिनकी चेस्ट 42 इंच है उनका क्रॉस बैक इसमें 15.5 इंच मैंने बताया है, तो यहाँ पे 16 इंच हो जाएगा। 44 से जितनी भी ज़्यादा उनकी अगर चेस्ट है तो फ्रेंड्स उनका क्रॉस बैक 16 इंच हो जाएगा, 16 इंच से ज़्यादा नहीं होगा। 44 से ज़्यादा उनका जितना भी चेस्ट है, 44 इंच से जितना भी उनका चेस्ट है, अगर वो क्रॉस बैक अपना 44 से ज़्यादा उनका अगर चेस्ट है, तो इसमें मैंने 16 इंच बताया है, तो हमारा यहाँ पे 17 इंच हो जाएगा। 17 इंच से ज़्यादा हमको क्रॉस बैक नहीं लेना है, जितनी भी आगे जितनी भी चेस्ट उनकी हो, बस हमको 17 इंच तक ही लेना है। तो फ्रेंड्स ये मैंने क्रॉस बैक के बारे में बताया। जो अपना नेक शॉर्ट यानी छोटा पहनते हैं वो अपना क्रॉस बैक अपना मतलब तीरा बढ़ा लेंगे, और जो डीप पहनते हैं वो अपना छोटा कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब हम नेक विड्थ में आते हैं, गले की चौड़ाई में। जिनको नेक अगर छोटा बनाना है तो वो अपनी गले की चौड़ाई कितनी ले उनके बारे में बता रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये 2 पार्ट में हम कर लेते हैं। जिनको अगर कॉलर वाला नेक बनाना है और जिनको बोट नेक बनाना है, उन दोनों के बारे में बताऊंगी। जिनको कॉलर नेक बनाना है तो उनको कितना लेना है, और जिनको बोट नेक बनाना है उनको कितनी गले की चौड़ाई लेनी है। तो फ्रेंड्स देखिए, 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है उनको गले की चौड़ाई कितनी लेनी होगी। जो अगर कॉलर नेक बना रहे हों, कॉलर नेक बनाएंगे तो उनको गले की चौड़ाई 2.5 इंच लेनी होगी, और अगर बोट नेक बना रहे हैं तो उनको 3.5 इंच लेनी पड़ेगी, क्योंकि बोट नेक हमारा थोड़ा सा बढ़ा के लिया जाता है, जिसमें हमारा शोल्डर छोटा हो जाता है और आगे की गहराई कम होती है, 3 इंच 4 इंच होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती है। तो 28 से 30 इंच जिनकी चेस्ट है उनको अगर कॉलर नेक बनाना है तो 2.5 इंच लेंगे, और बोट नेक बनाना है तो 3.5 इंच लेंगे। 32 इंच जिनकी चेस्ट है, अगर वो कॉलर नेक बनाएंगे तो उनको 2.5 इंच तक लेना है उनको भी, और अगर बोट नेक बनाएंगे तो 4.5 इंच लेना है। 4.5 इंच ये सबसे बेस्ट होता है बोट नेक के लिए। 32 से 40 तक ये पूरा मतलब इन जिनकी चेस्ट है 32 से 40 तक, ये उनके लिए परफेक्ट नाप होती है कि आप 4.5 इंच ही लें, इससे ज़्यादा ना लें बोट नेक में। फ्रेंड्स 34 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनको अगर वो कॉलर नेक बनाएंगे तो उनको कितना लेना होगा, 2.75 इंच लेना होगा। जब वो कॉलर नेक बनाएंगे तब उनको 2.75 इंच उनको गले की चौड़ाई लेनी होगी। तो फ्रेंड्स आप देखिए 2.7 इंच कहाँ तक होता है, ये देखिए 2.5 इंच तक हमारा यहाँ पे आता है, और इसके बाद 2.5 के आगे जो बीच में एक बड़ी लाइन है ये हमारा 2.75 इंच हुआ। तो यहाँ तक हमारी गले की चौड़ाई होगी जब हम कॉलर नेक बनाएंगे। और ऐसे ही अगर हम बोट नेक बनाते हैं, 34 इंच जिनकी चेस्ट है, तो बोट नेक में उनकी गले की चौड़ाई 4.5 इंच होगी। 36 इंच जिनकी चेस्ट है तो वो कॉलर नेक जब बनाएंगे तो उनको 3 इंच लेनी होगी गले की चौड़ाई, और बोट नेक बनाएंगे तो 4.5 इंच लेनी होगी। 38 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनको कॉलर नेक जब वो बनाएंगे तो उनको कॉलर नेक की चौड़ाई कितनी लेनी होगी, 3.15 इंच, और जब बोट नेक बनाएंगे तो 4.5 इंच लेनी होगी।
ऐसी 40 इंच जिनकी चेस्ट है उनको गले की चौड़ाई कितनी लेनी होगी? 3.25 इंच इनको गले की चौड़ाई लेनी होगी। और ऐसे ही बोट नेक जब वो बनाएंगे तो उनको 4.5 इंच लेनी होगी। ऐसी 45 इंच जिनकी चेस्ट है तो उनको कॉलर नेक जब वो बनाएंगे तो उनको कितना लेना होगा? 3.25 इंच उनको कॉलर नेक जब वो बनाएंगे तो उनको 3.25 इंच गले की चौड़ाई लेनी होगी। ऐसे बोट नेक जब वो बनाएंगे तो उनको 4.5 इंच लेना होगा। और जिनकी चेस्ट 44 इंच से जितनी भी बड़ी हो वो अपने कॉलर नेक बनाते समय 3.75 इंच से ज़्यादा नहीं लेंगे और बोट नेक जब बनाएंगे तो 5 इंच से ज़्यादा नहीं लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा कि जब आप डीप नेक पहनेंगे तो आपका शोल्डर कम हो जाएगा और अब अगर आप शॉर्ट नेक पहनेंगे तो आपका शोल्डर ज़्यादा हो जाएगा। मतलब कहने का तीरा हमारा बढ़ जाएगा। जब हम अपना नेक छोटा पहनेंगे तो हमारा तीरा बढ़ जाएगा और जब बड़ा पहनेंगे नेक यानी डीप पहनेंगे तो हमारा नेक शोल्डर छोटा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको इतना समझ में आ गया होगा कॉलर नेक और डीप नेक के बारे में। अब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे मेजरमेंट कैसे लिए जाते हैं नेक के। ये देखिए, अब जैसे हमको डीप नेक बनाना है तो 40 का देख लेते हैं। 40 में हमने डीप पहले शोल्डर कितना लिया है? 14 इंच। पहले तो हम हाफ इंच मार्जिन छोड़ देते हैं। ये देखिए हाफ इंच हमको जब भी हम कपड़े की कटिंग करना शुरू करें पहले हाफ इंच हम थोड़ा बढ़ा लेंगे कपड़ा और एक लाइन खींच लेंगे। ये हमारा हाफ इंच बढ़ा हुआ कपड़ा है। देखिए ये हमारा ऊपर का थोड़ा बढ़ा हुआ कपड़ा, हम कुछ भी काटेंगे चाहे कुर्ती हो चाहे ब्लाउज हो हाफ इंच बढ़ा के काटेंगे। तो इसमें मैंने 40 इंच में कितना हमने लिया है? ये देखिए 40 इंच में हमने क्रॉस बैक 14 इंच लिया है। 14 इंच लिया है तो हम 14 का ये देखिए 14 इंच लिया है, 14 को ऐसे हाफ कर लेंगे ऐसे। ये देखिए 14 को हाफ किया तो 7 इंच आया। ये देखिए 7 इंच आया तो हमें यहाँ पर शोल्डर 7 इंच लेना है। ये तब लेना है जब वो डीप बना रहे हैं, यानी डीप नेक जब वो बना रहे हैं तो उनको 7 इंच लेना है। और इनको जिनकी 40 इंच चेस्ट है उनके बारे में बता रहे हैं फ्रेंड्स। तो अब इनकी गले की चौड़ाई कितनी होगी? ये देखिए गले की चौड़ाई 3.25 इंच होगी। तो 3.25 इंच पे ये देखिए 3.25 इंच पे मार्क किया। अब हमको गले की चौड़ाई डीप रखनी है तो गले की चौड़ाई हम जैसे रखते हैं 11 इंच। ये देखिए गले की चौड़ाई हमने 11 इंच रखी। ये हमारी गले की डीपनेस हो गई बैक की। और शोल्डर हमारा इसमें कितना है? ये देखिए आर्म होल डेप्थ हमारी इसमें कितनी है? ये देखिए 40 इंच में 8 इंच हमको आर्म होल डेप्थ लेनी है। तो हमको यहाँ से 8 इंच तक मार्क कर लेना है आर्म होल डेप्थ के लिए। ये हमारी आर्म होल हो जाएगी 8 इंच पे और हम ऐसे मार्क कर लेते हैं। और यहाँ पे हम अपना शेप देते हैं बाजू का। यहाँ से हाफ इंच हम बढ़ा लेते हैं और फ्रंट का शेप देते हैं। ये हमारा बैक का शेप हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स ऊपर से लाते हुए इस पॉइंट पे हमको मिलाना है और इसमें इसको मिला देना है। अब हम यही चीज यहाँ से ये देखिए यहाँ से शेप देते हुए ऐसे मिला देना है। ये हमारा फ्रंट का हो गया और ये हमारा बैक का हो गया। सिंपल फ्रेंड्स। अब देखिए शोल्डर हाफ इंच हमें शोल्डर की तरफ ऐसे डाउन करना है। ध्यान रखिएगा हमको बाजू की तरफ डाउन करना है, आपको नेक की तरफ डाउन नहीं करना है। तो आपको यहाँ शोल्डर की तरफ हाफ इंच ऐसे डाउन करना है। ये देखिए मैं डाउन कर दिया हाफ इंच। इससे फ्रेंड्स क्या होता है डाउन करने से आपकी जो ड्रेस है
वो अच्छे से सेट रहती है, शोल्डर से नीचे नहीं गिरती है। तो ये आपको हर कुर्ती हो या ब्लाउज हो, कुछ भी हो, आपको इसको डाउन करना ही है, तभी आपकी फिटिंग अच्छी आएगी। तो फ्रेंड्स, ये हमने आपको बताया कि जिनका डीप नेक होता है तो उनको ये शोल्डर उनके छोटे हो जाते हैं। जैसे हमने 40 इंच चेस्ट के लिए बताया, उनका क्रॉस बैक कितना होगा 14 का हाफ, मैंने 7 इंच लिया। फिर उनकी गले की चौड़ाई 3.25 इंच ली और डीप कर दिया 11 इंच तक। और ऐसे ही और उनको आर्म होल डेप्थ मैंने 8 इंच तक ली, फिर हाफ इंच तक बढ़ा के और फ्रंट का भी शेप दे दिया, इधर बैक का शेप दे दिया। अब हम कटिंग करेंगे तो पहले बैक की कटिंग करेंगे और बैक की कटिंग करके निकाल देंगे, तब हम फ्रंट की कटिंग करेंगे बाजू में। तो फ्रेंड्स, आपको इतना समझ में आ गया हो। अब देखिए, मैं बोट नेक के बारे में आपको बता रही हूँ। तो देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हाफ इंच हमने कपड़ा बढ़ा लिया। अब हम यहाँ तब मार्क करेंगे जब हाफ इंच बढ़ा लेंगे, तभी हम कपड़े का मेजरमेंट लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, 15 इंच हमारा क्रॉस बैक है, तो हम 7.5 इंच पे यहाँ मार्क करेंगे। और गले की चौड़ाई कितनी लेंगे हम 2.75 इंच, 2.75 इंच पे मार्क करेंगे। ये देखिए, ये हमने 2.75 इंच पे मार्क किया। ये हम जिनका गला छोटा होता है उनके बारे में बता रहे हैं, और 34 इंचेस के हिसाब से, उनके मेजरमेंट के हिसाब से बता रही हूँ कि उनको कितना लेना चाहिए। तो हमने 2.75 इंच पे मार्क किया गले की चौड़ाई में, और हम यहाँ से 4 इंच पे मार्क करते हैं और एक सीधी लाइन खींचते हैं। ये देखिए, और उनको आर्म होल डेप्थ कितनी लेनी है, जिनकी 34 इंच 7 इंच, तो 7 इंच आर्म होल डेप्थ लेंगे। देखिए, 7 इंच पे हमने मार्क किया, ऐसे लाइन खींच दी, और यहाँ से बाजू का शेप दे दिया बैक की, और यहाँ हाफ इंच हम बढ़ा के ऐसे मार्क करते हैं, और इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला देते हैं। बहुत ही सिंपल है फ्रंट बाजू का शेप देना। ये देखिए, हाफ इंच हमने बढ़ा के ऐसे मार्क किया और सीधी लाइन खींच दी, और यहाँ से ऐसे लाते हुए हमको ये फ्रंट वाली लाइन में ऐसे मिला देना है। ये हमारा फ्रंट का शेप हो गया, ये बैक का शेप हो गया। अब इधर हमें शोल्डर की तरफ, मतलब बाजू की तरफ, हमको हाफ इंच डाउन करना है शोल्डर से। देखिए, शोल्डर से हमने हाफ इंच डाउन कर दिया। अब हमको जैसे ये हमें कॉलर नेक बनाना है, तो हमने छोटा गला लिया है, मतलब 4 इंच का लिया है, तो हमको यहाँ से ऐसे शेप देनी होगी। ये देखिए, ये हमने शेप दे दी। ये कहाँ की शेप दी है, ये हमने फ्रंट की शेप दी है, फ्रंट गले की शेप दी है। अब ऐसे ही हमको बैक गले में कितना लेना होगा, जब हम कॉलर नेक बनाएंगे तो हमको बैक में 1 इंच या 1.5 इंच, मतलब 1.5 इंच या 1 इंच तक हमको गले की गहराई करनी होगी, इससे ज़्यादा नहीं करनी होगी, और चौड़ाई इतनी होगी। तो हमको 1.5 इंच पे ऐसे बना, ये हमारा बैक का हो जाएगा और ये हमारा फ्रंट का हो जाएगा। जो कॉलर नेक पहनती है उनके लिए है फ्रेंड्स ये। तो फ्रेंड्स, आपको ये समझ में आ गया होगा। जो गला जब आप छोटा पहनोगे, जब आप गला छोटा पहनोगे तो आपके शोल्डर यानी क्रॉस बैक आपका तीरा बढ़ जाएगा, और अगर आप डीप पहनोगे गला तो आपका जो शोल्डर है यानी क्रॉस बैक वो छोटा हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको एक सिंपल फार्मूला बता देती हूँ, उस पर आप ध्यान रखिएगा। ये देखिए, जैसे हम कॉलर नेक बना रहे हैं, कॉलर नेक बना रहे हैं तो हमें क्या मेजरमेंट लेने होंगे। कॉलर नेक में क्या होता है कि चेस्ट को हमें 12 से डिवाइड करना है। 34 इंच की चेस्ट है, उस हिसाब से हमको कॉलर नेक बनाना है, तो 34 को 12 से डिवाइड कर देंगे, तो चौड़ाई और लंबाई आ जाएगी। ठीक है,
ये सिंपल फार्मूला मैं आपको बता रही हूँ। जब आप कॉलर नेक बनाएंगे तो चेस्ट को आपको 12 से डिवाइड करना होगा, तो आपकी चौड़ाई और लंबाई गले की आ जाएगी। ठीक है। और ये तो फ्रंट का हो जाएगा, ये फ्रंट के लिए हो गया। अब बैक में क्या करना होगा, जब आपको कॉलर नेक बनाना होगा तो बैक में आपको 1 इंच से 1.5 इंच से ज़्यादा नहीं लेना है। बैक में आपको शॉर्ट एकदम गला बनाना है तो 1 इंच या 1.5 इंच से ज़्यादा आपको बैक नेक नहीं लेना है। और फ्रंट नेक के लिए क्या करेंगे, चेस्ट को 12 से डिवाइड कर देंगे तो जो आएगा वो गले की लंबाई चौड़ाई हो जाएगी। तो फ्रेंड्स एकदम सिंपल फार्मूला है ये कॉलर नेक का। और बोट नेक का आपको फार्मूला बताती हूँ। ये देखिए बोट नेक का, ये देखिए। अब इसमें क्या होता है, इसमें भी यही होता है, चेस्ट को 12 से डिवाइड करने पे जो आएगा उसमें 2 को प्लस कर देंगे तो हमारा बोट नेक का मेजरमेंट पूरा उसमें आ जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आज हमने क्या समझा, जब हम डीप नेक बनाएंगे तो हमारे शोल्डर यानी क्रॉस बैक तीरा हमारा जो होता है वो छोटा हो जाएगा डीप नेक में। और अगर हम शॉर्ट नेक बनाएंगे तो हमारा तीरा क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है, यानी शोल्डर हमारा बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स आप सारे मेजरमेंट को अच्छे से ध्यान में रख के अपना आप एक डायरी में या कॉपी में कहीं लिख लीजिए जिससे आपको याद रहे, और या समझ लीजिए, आपको जैसा इजी समझे वैसा आप कर लीजिए। तो आपको स्टिचिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कुर्ती और सूट आपके जो बनेंगे वो एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो फ्रेंड्स आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में ना आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमको बताइए कमेंट बॉक्स में लिख के कि आपको क्या नहीं समझ में आ रहा है, तो और भी एक्सप्लेन करके मैं समझाऊंगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, बाय बाय।